ताइवान में 25 साल में सबसे तगड़ा भूकंप आया है। ताइवान की राजधानी ताइपे में 7.5 तीव्रता वाले भूकंप से बड़ी तबाही हुई है। वहां से दिल दहलाने वाली तस्वीरें सामने आ रही हैं। कई इमारतें जमींदोज हो चुकी है। भूकंप के बाद जापान और फिलीपींस में सुनामी का अलर्ट जारी किया गया है। इस भूकंप से ताइवान की राजधानी ताइपे करीब करीब कांप उठी। इस भीषण भूकंप के बाद यहाँ इमारतों को झुका हुआ देखा जा सकता है। कई इमारतों को भारी नुकसान हुआ है। ताइवान में आए भूकंप के बाद तटीय इलाकों को खाली कर देने का आदेश दिया गया है।